इसका पैसा मुझे भेजोगे क्या? हाँ ना, इस वीडियो का पैसा ये आवाज कर रहा है, ये देखो, ये से लगता है। हाँ ये टच हो रहा है। ये टच हो रहा है ना, तो इधर अभी नीचे का पूरा साफ कर दो खाला। हाँ वो इसमें ट्रे में भी होगा। हाँ, ट्रेन भी है ना, लगाओ लगाओ। जमाला जमाल काम। ये अमरोश, ये इधर लगता है ना, इधर तो ये आवाज कर रहा है, बहुत तेज आवाज कर रहा है। ये जो कूलिंग कॉइल का फुचरा नीचे नीचे है ना, वो ब्लोअर में टच हो रहा है। ब्लोअर में टच हो रहा है, ये देखो, ये गंद है ना। हाँ सही था जमाला। हाँ ये वाह, कुछ तो भी थोड़ा थोड़ा वो ना, ये देखो बहुत गंदा है, चीज बहुत गंदा है ना। और गलत है, अब डिस्प्ले ना आना। ये देखो बहुत कचरा पछड़ा है, ये गंद है। ये हाँ, ये जो है ब्लोअर, ये इसमें ब्लोअर में टच हो रहा है। अच्छा एक चीज़ मैं यहाँ पर काफ़ी इम्पोर्टेंट मैं बता दूँ, इससे पहले भी मैं जो है वेस्टिंग हाउस का एसी मैं खोला था, उससे सेम वही प्रोसेस जो कि जैसा कूलिंग कॉइल ये ऊपर जाता है। कुछ एसी में होता है कि जो उसका जो ये वाटर ट्रे है ना वो नीचे आता है, लेकिन ये नीचे नहीं आएगा, बल्कि इसका कूलिंग कॉइल ऊपर जाएगा और वहाँ से ब्लोअर निकलता है बाहर, जैसे कि यहाँ से आप देख सकते हैं। ये वेस्टिंग हाउस के जैसा बिल्कुल सेम वही प्रोसेस है इसमें भी। ये दो मिसमार लगा है, वो टाइट हो गए। ये स्क्रू को खोलते हैं और ये जो है कूलिंग कॉइल को ऊपर उठा देते हैं और ब्लोअर यहाँ से निकल जाता है। अभी एसी का रिमोट की तरह वो रिमोट लगाओ अनुष, कब दिलाने? नहीं डिस्प्ले निकला होगा, नहीं से स्टार्ट होगा, बटन से चालू करो। लाने के बाद बस से होता। हाँ हो गया। हाँ डिस्प्ले लगा देते। अभी ये चालू होगा, इंशाल्लाह आवाज नहीं करेगा ना। नहीं अगर पूरा निकल गया तो अब आवाज़ नहीं करेगा। हाँ चलो, 1 2 3 4 चलो हो गया। देखो अभी भी कचरा थोड़ा सा है, अभी भी है। तब पीछे लगो ना। हाँ नहीं निकलना पड़ेगा, ये देखो। अच्छा इसको टाइट करो ना। स्क्रू तो टाइट है, टाइट है पूरा। लेकिन बुश का मसला है। बुश का मसला है, बुश नहीं है, बुश वो लूज हो गया है उसमें, वो ये देखो है, ये देखो है। हाँ सही। बुश का तो मसला। हाथ के साथ पकड़ लो ना तो वो आवाज उग जाते हैं। ये देखो आवाज तो उग जाती ट्रे है। ये नट ट्रे भी इसका बहुत गंदा था, और जो असल मेन मसला है ना इसका बुश का बुश मसला भी, है। हाँ बुश भी नया लगाओ। हाँ। नया लगाओ बुश। आपके पास है, ले आओ। नया बुश मेरे पास, मैं जब मेरे पास होता है मैं खरीदता हूँ, एक ही पीस खरीदता हूँ मैं। खराब होता है तभी खरीदता हूँ, क्योंकि वो ज़्यादा नहीं खराब होता है। बुश खराब देखा, बुश खराब दे बुश खराब हो गया था तेरा, कैसे हो सेट कम तारो तू चले या बुश बोल रहा हूँ शरदान को जान दे उस पे वो सिस्टम बराबर थोड़ा ज्यादा को लगे तो बता हम ये इसके नीचे उगता रख नहीं है तो हाँ वो तभी हो जाएगा। लगा दो, एक पेपर लगा दो। टेम्परेरी के लिए ना इसमें बोल दो ना कि टेम्परेरी टिश्यू पेपर लगा दो और क्या नहीं करेंगे। वो होगा तो सही तो बोलो टेम्परेरी हम ये लगाए। इसका जो बुश असेंबली है ना, बुश असेंबली इसका ख़राब है, तो जिसकी वजह से किटकिट साउंड करके आ रहा है। लेकिन ये जो है थोड़ा पेपर हम लगाएंगे, केवल जो है टेम्परेरी में हम पेपर लगा देते हैं। अभी जब बुश नया खरीद के लाएंगे तब हम लगाएंगे दूसरा। ये अभी चेक करो, स्टार्ट करो। अभी इसमें हमने घुसा दिया है, तो ये जो है साउंड अब नहीं करेगा। अभी फिर से हम डिस्प्ले को कनेक्ट करके सेंसर को, उसके बाद जो है हम ऑन करते हैं इसको। जैक अगर ऑन नहीं होगा तो ये बटन से ही ऑन होगा, फिर डायरेक्ट रिमोट से कभी ऑन नहीं होगा। ये जो है ना, ये इसका रिमोट है, इसको बस खाली पुश करना है। अभी आवाज थोड़ा करे। और ये फोटो तो आप तो देख ही सकते हैं, फिर आपको पता लग जाएगा मैं कहाँ पे हूँ।
ओए जमाला चल खोल ये नट खोल। नेट का मसला नहीं है ना। नहीं खोल दो ना फिर से, वो थोड़ा सा सेटअप करना पड़ेगा। खोल दो, बंद करो, ऐसे नहीं होगा ये। मोश आप खुद ऊपर चढ़ो, आप खुद ऊपर। नहीं मैं बिना सिलम के नहीं चढ़ूंगा, ये तो बात है। सिलम होता तो मैं चढ़ के अभी मैं कर देता इसको। ये कूलिंग कॉइल उठाओ और फुचरा अभी भी है उसमें। तो ये मैं पकड़ लूंगा ना, क्या होगा? नहीं सिलम नहीं है, बिना सिलम के मैं इस पे नहीं चढ़ूंगा, मैं गिर जाऊंगा। इसमें थोड़ा वो डालो, ग्रीस थोड़ा ग्रीस डालो। हाँ है, लेकिन थोड़ा सा डाल देते हैं। लगाओ फुचरा चेक कर लो थोड़ा एक बार नीचे, पीछे की साइड में कूलिंग कॉइल में। ये हाँ दूसरी साइड में, ये देखो वो टच हो रहा है ना पीछे। टार्च दिखा रहा हूँ ना, बाद में बात करो। वही है, सामने की साइड साफ की हो ना, पीछे की साइड में है वो टच हो रहा है। बुश असेंबली सही है, बुश असेंबली में दिक्कत नहीं है। ये हमने ग्रीस लगा दिया बुश असेंबली में। अब इसको फिर से हम इंस्टॉल करते हैं अगेन। बुश असेंबली आई विल ग्रीस एंड आई विल इंस्टॉल अगेन। क्योंकि ये काम मैं नहीं कर रहा हूँ, ये काम जमाला कर रहा है। ये जमाला कर रहा है ये काम। और ये ग्रीस लग गया जमाला के हाथ में। ये देखो ये ग्रीस, ये चल ये करो थोड़ा सा, और एसी ऑन करो। नहीं उसको बैठा हो जमाला, चल हाथ से घुमा। नहीं कोई बैठा नहीं है। नहीं बैठा है। ये ऐसे काम करते हैं ये जमाला और उस्माना। क्या लगता है? वो कूलिंग कॉइल की दूसरी साइड का है ना, वो टच हो रहा था इस बार। बुश असेंबली सही से नहीं बैठा है। सही है, बोलो ना बुश असेंबली नहीं बैठा। चलो अभी स्टार्ट करके पहले चेक कर लो इसका। फिर से हम डिस्प्ले को कनेक्ट करते हैं और जो है रिमोट से फिर से ऑन करते हैं इसी को। जमाला तुम काम करो। तो चलिए अभी हम देखते हैं कि क्या फिर से साउंड आता है। देखिए ब्लोअर स्टार्ट नहीं हुआ है। ये बुश का मसला है। बुश इसका मतलब साउंड मेरे ध्यान से सुनो, साउंड कहाँ से आ रहा है? साउंड इस साइड से आ रहा है। इधर से देखो, बुश से आ रहा है। चलो फिर बुश चेंज कर दो। बुश चेंज कर बुश खराब है। हाँ बुश बोले यार वो चला हुआ है इधर वापस ये नंबर नहीं है, बस ब्लॉक बुश है ये वाला की कोई बना सारे उस बर्दाश्त से बदल किया ना बुश हो। हां वाला बस है यार ना 2 मिनट हो गए।
आओ कल सर्वी होला सखरा वाले तो बंद है हां सर तो ये अभी तो ना अभी तो उसने यो शादी हां तू ले सिका उसने यो शादी ना दावा ना सारा के गवर्नमेंट के रोज मो ना कवर पे लगे क्या ना पे ना लगे no कवर में लगा no लगा मेरा से के चालू की चालू के कुर्सी से फोका लगा वाला के चालू के ए जमाल भाई, चल ऐसे हाथ लगा, मैं फोटो खींचता हूँ, एक फोटो भी खींचता हूँ। हाथ लगाना ऐसे, हाँ। चल जमाल भाई, इधर देखिए एक बार। ये हाथ लगा कि इधर देखना, बस सही, परफेक्ट। ये अभी थोड़ी देर पहले मैं जो साउंड सुनाया हूँ, ये साउंड का प्रॉब्लम है इसमें, स्प्लिट एसी में, जो कि कौन सी कंपनी का है, कोई घटिया कंपनी है। आप देख सकते हैं जनरल प्लस, ये कंपनी का नाम तो पहली बार मैं देख रहा हूँ, पता नहीं कौन सा एसी है। यहाँ भी जनरल प्लस लिखा हुआ है, ये शायद कोई बहुत सस्ता सा एसी है कोई, क्योंकि जनरल प्लस में कभी सुना ही नहीं था, एसी पहली बार देख रहा हूँ मैं। वो एक्चुअली यहाँ पे नाव के घर में लगा हुआ है ना, तो इसको ये उस्माना मोहम्मद, ये हमारे मेन टेक्नीशियन है, और उनके बाद ये टेक्नीशियन है, ये नहीं रहते हैं तो ये संभालते हैं पूरे स्टैम्प को। अभी हो गया काम, ये कवर लगाओ फिर। नहीं, ये नाव का दुकान है, लगाना पड़ेगा लाजिम है। ये नहीं लगाएगा, नहीं लगाओगे तो चालू कर दो फिर, लेकिन चलेगा भी तो नहीं बिना डिस्प्ले का। चलो फिर वीडियो को स्टॉप करते हैं। अब नेक्स्ट टाइम इसको जो है, जब हम उस असेंबली को चेंज करेंगे तो वीडियो को हम प्ले करेंगे। वो नाउ डिस्प्ले भी कनेक्ट करो, हाँ, ताकि एसी चल भी जाए। शायद कवर लगाने के बाद ये फिक्स हो जाएगा प्रॉब्लम, इंशाल्लाह मुझे लगता है, क्योंकि वो जो इंशाल्लाह मुझे लगता है कि ये जो है फिक्स हो जाएगा प्रॉब्लम। इसका क्लैंप है ना, वो क्लैंप कर दिए अच्छी तरह। अभी ये क्लैंप बैठाते हैं, बैग नहीं बैठते। इसका जो ऊपर का लॉक होता है, उसका हल्का हल्का जब पुश करते हैं तो वो पुश करते हैं तो वो लॉक बैठ जाता है, छोटा छोटा लॉक होता है, पुश करने पर बैठ जाता है, और निकालने के टाइम उसे इस तरह से उठाना पड़ता है ऊपर की साइड में। ऊपर कर शो करना सारे बको में छोड़ी जरूर मंडे हो, इनको ऊपर कर शो बको ने बोले छोड़ी जरूर मंडे हो। यहाँ पर जितने भी एसी रिपेयर करने वाले पाकिस्तानी होते हैं ना, ये माशाल्लाह बहुत अच्छे टेक्नीशियन होते हैं। तो अभी सिंपल सा प्रोसेस है, इसका डिस्प्ले को कनेक्ट कर देते हैं, उसके बाद इसके जो है इसके स्क्रू को टाइट कर देते हैं। एक स्क्रू यहाँ पर है, दूसरा यहाँ पर है, और तीसरा वहाँ पर है, और यहाँ पर सामने 4 स्क्रू होते हैं, जो कि वेस्टिंग हाउस में भी यही सेम प्रोसेस होता है। 4 स्क्रू सामने होते हैं और 3 स्क्रू नीचे होते हैं। अच्छा, कमाल का आइडिया इसमें होता है इसका, जब स्विंग फ्लैप हम लगाते हैं तो स्विंग फ्लैप लगाने का तरीका इसका कुछ और होता है। अभी मैं दिखाता हूँ आपको, अगर ये तरीका आपको पता नहीं होता तो तोड़ देंगे आप, तो इसलिए अभी मैं दिखाता हूँ कि इसका स्विंग फ्लैप कैसे लगता है। इसको चालू कर दिया, हाँ, वो इंशाल्लाह भी साउंड नहीं आएगा कवर बंद होने के बाद। हाँ जी इंशाल्लाह, थोड़ा आ रहा है, थोड़ा भी आ रहा है, थोड़ा आ रहा ना।
एक पेपर लगा के इसे फिक्स कर दो ऊपर के साइड में। पेपर में लगाओगे ऊपर की साइड में फिक्स हो जाएगा। ऊपर की साइड में पेपर लगा दो सही हो जाएगा। नहीं उसको वो रबड़ देखिए, बुश नहीं है बुश।